बंधुगण विभिन्न प्रकार कारण जोगु आपणकु काश बा कफ भली समस्या भोगिबाकु पड़िथाए। काश भली समस्या थरे जदि आपणकर शरीर में उत्पन्न हुए तेबे आपणकु काशी काशी बहुत अधिक कष्ट अनुभूत होइथाए एवं आपण विभिन्न प्रकार मेडिसिन रा सेवन परे भी काश भली समस्या ठीक होई न थाए। आज मैं आपणकु एमिति दुईटी घरे उपचार शिखेबी जार प्रयोग करी आपणकर काश भली समस्या को सांगे सांगे दूर करिपारिबे एवं काश भली समस्यारू आपणकु तुरंत आराम मिलिबा। तेबे आसंतु जानिबा काश भली समस्यारू मुक्ति पाइबा पाई दुईटी घरेई उपचार। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। बंधुगण काश भली समस्या को दूर करने पाई आज मैं आपको दुईटी जबरदस्त घरे उपचार कहिबी जहाँ बनाइबा बहुत सहज अटे एवं जदि आपण यार सेवन करिवे तेबे आपणकर काश भली समस्या सांगे सांगे गायब होइजिबा। प्रथम उपचार बनाइबा पाई आपनको गोटे सामग्रीर आवश्यकता अछि ताहा अटे पिंपली। पिंपली आपणको कोनोसी भी तेजराती दुकान रु बहुत सहजरे मिलिजिबा। पिंपली प्रथमे आपण किणी आनंतु एवं ताहाकु ग्राइंडिंग करी ताहार चूर्ण प्रस्तुत करंतु। वर्तमान आपण गैस रे एक पात्र बसांतु एवं सेथिरे अल्प गाई घिओ भी पकाई दियंतु। गाई घिओर एथिपाई आपणकु आवश्यकता पड़िबा एवं एथिरे पिंपली गुंड पकई दियंतु एवं ताहाकु हल्का भाजी नियंतु। एहा बनाइबा बहुत सहज अटे एवं यह आपणकर काश भली समस्या को दूर करिबा पाई बहुत अधिक चमत्कारी होइथाए। बंधुगण आपणकर जेकोसी प्रकार काश भली समस्या दूर होइथाए। शेष में आपणको दरकार पड़िबा सैंधव्य लुण। एही लुण आपणको कोनोसी तेजराती दुकान रे मिलिजिबा। एही सैंधव्य लुण को अल्प आपण एही पिंपली चूर्ण रे पकांतु एवं एहाकु भल भाବରେ मिक्स करि दियंतु। एबे आपणकर काश भली बा कफ भली समस्या को दूर करने पाई एही मिश्रण को आपण प्रतिदिन 1 चमच खाइबा परे सेवन करंतु। मात्र 2 ରୁ 3 दिन आपण एही उपाय रे आपण पिंपली चूर्ण को घिओ रे भाजी संध्यव लवण सहित सेवन करंतु। देखिबे आपणकर कोनोसी प्रकार काश बा कफ भली समस्या सबुदिन पाई दूर होइजिबा। एहा बहुत पुरातन घरे उपचार अटे जहाँ आपणकर काश भली समस्या को सांगे सांगे दूर करने पाई बहुत अधिक चमत्कारी होइथाए। एबे जानिबा द्वितीय उपचार विषय रे। बंधुगण द्वितीय उपचारटी बनाइबा पाई मध्य बहुत सहज अटे। एथिपाई आपनको प्रथम सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे सिंगराहारा पत्र। बंधुगण सिंगराहारा पत्र आपणको मध्यरु अनेकଙ୍କ बाड़ी रे मध्य बहुत सहजरे मिलिजिबा। आपण एही पत्र को आनी भल भाବରେ धोई दियंतु। वर्तमान आपण एही पत्र को अल्प पानी नहीं ग्राइंडिंग करि दियंतु एवं यार रस बाहर करि नियंतु। सिंगराहारा पत्र आपणकर केवल काश भली समस्या दूर करि न थाए बरम एहा आपणकर कफ ठंडा भली समस्या को मध्य दूर करिबार सक्षम अटे। वर्तमान आपण एही सिंगराहारा पत्रर रस रे महू मिसांतु। आपण 1 चमच महू एथिरे मिसांतु एवं एहाकु भल भाବରେ मिक्स करि दियंतु। प्रतिदिन आपण एही रसरु 2 ରୁ 3 चमच बड़ लोक मानकु दियंतु। जदि छोट पिला मानकु देबाकु चाहुचंती केवल 1 चमच ही पिला मानकु देई पारिबे। देखिबे सेमानकर काश भली समस्या तुरंत भल होइजिबा। आपणकर काश कोनोसी प्रकारर होइथाउ ना काहेकि सुखिला काश होइथाउ किंबा कफ वाला काश होइथाउ आपणकर काश जनित समस्या सांगे सांगे दूर होइजिबा। तेबे आपनको ये भिडियोटी किपरि लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।